Welcome back friends to another new video of this channel which is officially called Made for SSC। तो CGL 2019 के बारे में तो कोर्ट केस बहुत ही मुश्किल चल रहा है। मतलब ये हो रहा है कि प्रीपोन हुआ है 15 फेब। मैंने लास्ट वीडियो में थोड़ा सा गलत बताया था। मैंने बताया था कि 2 केस हो गया, एक 15 फेब, एक होगा आपका 12 अप्रैल। ऐसा नहीं है, मेरा गलती है। आई अपोलोजाइज ऑन द मिस्टेक ऑन माई पार्ट। वो एक ही केस होगा जो 15 फेब में हियरिंग है। अब हियरिंग के बाद हम लोगों को जैसे पता है 15 फेब में लास्ट फाइनल रिजल्ट आने वाला है ऑफिशियल साइट के अकॉर्डिंगली। बट क्या होगा वो हम लोगों को अभी तक पता नहीं है। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। मतलब मैं नहीं बोलूंगा कि नहीं आएगा, लेकिन हो सकता है अभी जाए। बट चांसेस है कि उस दिन रिजल्ट नहीं आए, क्योंकि उस दिन कोर्ट का ऑर्डर होगा। तो अभी तक तो स्टे ही है रिजल्ट में। लेकिन इसके बीच में एक और एग्जाम जो है जिसके बारे में मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ वो है CHSL 2019। अब CHSL 2019 के लिए रिगार्डिंग कोई बात ही नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि CHSL 2019 का जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है उस टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट अभी तक नहीं निकला है। तो मैंने एक वीडियो में बताया था कि शायद दिसंबर एंड तक निकल जाना चाहिए, बट इतना हाई कोविड सर्ज हो गया केसेस। तो क्या CHSL 2019 में कोविड सर्ज का कोई इफेक्ट पड़ेगा रिजल्ट में? नंबर 1। और नंबर 2 है कब तक आ सकता है ये रिजल्ट टाइपिंग टेस्ट का, क्योंकि बहुत देर तक तुम लोग इंतजार कर रहे हो और कितना दिन इंतजार करोगे। तो ये दोनों पॉइंट के रिगार्डिंग में, ये दोनों पॉइंट में मेरा जो सोच है वो बताऊंगा। तो अगर तुम इस पॉइंट में इंटरेस्टेड हो, CHSL 19 दिए हुए हो, तो ये वीडियो कंप्लीट एंड तक देखना। और अभी तक अगर इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, आई एम वेरी श्योर कि बहुत यूजफुल कंटेंट तुम लोगों को देता रह रहा हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मेरा जो लिंक्स जा रहा है नीचे, मेड फॉर SSC का फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम जो ग्रुप है वहाँ पे जाके मुझे ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि वहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट डिटेल्स डालता रहता हूँ। जब जो नया वीडियो आता है वहाँ पे मैं लिंक्स डालता रहता हूँ। उसको छोड़ के भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कभी कभी डाल भी देता हूँ। ठीक है, तो बढ़ते हैं जो पहली पॉइंट में, वो है अच्छा, जो लोग मुझे पहचानते नहीं हो, हाय मेरा नाम है प्रत्यय गांगुली। मैं कितने बार CGL क्वालिफाई किया था? 2 बार किया था, 14, 16, 14 में TA, 16 में CAG अकाउंटेंट। अभी वही पे काम कर रहा हूँ 4 साल। मेरा मार्क्स क्रेडेंशियल्स क्या है मैं आई बटन में शेयर कर देता हूँ। ठीक है, उसके बारे में कुछ नहीं है। और CHSL के बारे में जो लोग ज़्यादा जानना चाहते हो, क्या जॉब प्रोफाइल क्या हो सकता है, PASA का जॉब प्रोफाइल मुझे क्या चाहिए, क्या सा टाइप का काम करना पड़ेगा, मैं आई बटन में एक वीडियो का प्लेलिस्ट शेयर कर दूंगा। जॉब प्रोफाइल्स फ्रॉम 2400 ग्रेड पे टू 4800 ग्रेड पे, उसमें सारे जॉब प्रोफाइल, मोस्ट ऑफ ऑल द जॉब्स इन CGL एंड CHSL आर कवर्ड। तो जाके वो देख लेना। अब जो पहली पॉइंट है, तो रिजल्ट कब तक आएगा? रिजल्ट आएगा, पहली पॉइंट बताते हैं, क्या कोविड सर्ज के वजह से रिजल्ट में कोई इफेक्ट पड़ेगा? देखो, नॉर्मली इन द कॉमन सेंस अभी तक नहीं पढ़ना चाहिए, बट कीपिंग ऑल दैट पॉइंट असाइड, अभी सारे सेंट्रल गवर्नमेंट का बॉडीज में 50% करके काम हो रहा है। 50% लोग जा रहा है, और रोस्टर डिपेंडिंग ऑन द रोस्टर्स, हर एक एम्प्लॉय हफ्ते में 3 दिन 2 दिन, मतलब महीने में 10 दिन जा रहा है। तो अगर 10 दिन जा रहा है तो काम थोड़ा सा तो लैग करेगा, ये पॉइंट तो तय है। लेकिन कितना लैग कर सकता है मुझे नहीं लगता, क्योंकि कोविड सर्ज के वजह से केस इसी महीने ही हुआ है, जनवरी में ही स्पाइक हुआ है। तो दिसंबर में तो स्पाइक था नहीं, लेकिन टाइपिंग टेस्ट, मतलब टाइपिंग वाला टेस्ट बहुत दिन पहले हो गया। तो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आएगा, फिर जो लोग क्वालिफाई करेगा उसको DV में बुलाया जाएगा। तो बहुत प्रोसेस अभी तक बाकी है। तो मुझे नहीं लगता है एक्सेसिव डिले होना चाहिए। मुझे लगता है जनवरी एंड फरवरी मिडिल तक मिल जाना चाहिए रिजल्ट तुम लोगों को, एटलीस्ट टाइपिंग टेस्ट का। फिर बाद में DV होगा। अब कोविड केस अगर ऐसा चलता रहा है अभी तक, अगर पीक नहीं रीच करता है तो DV भी नहीं होगा। DV में थोड़ा सा स्टॉल हो जाएगा प्रोसेस, बाद में होगा। लेकिन रिजल्ट मुझे नहीं लगता है कि जनवरी एंड के बाद आना चाहिए। मतलब जनवरी एंड फरवरी मिड इज टू मच टाइम फॉर डिक्लेयरिंग द टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट्स। तो मुझे लगता है ये होना चाहिए। और कोविड सर्ज के वजह से जो इफेक्ट पड़ रहा है, हाँ, सारे सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में वो तो पड़ रहा है। कोई बहुत लोग इन्फेक्टेड हो रहे हैं, बहुत लोगों, इस बार तो डेथ कम हो रहा है, लेकिन इन्फेक्टेड बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसी की वजह से एक पूरा सेक्शन, अगर एक सेक्शन में 10 लोग बैठते हैं, 2 लोगों का हो जाता है, तो पूरा सेक्शन बंद हो जा रहा है फॉर 1 वीक, 1.5 वीक। तो उसकी वजह से थोड़ा स्टॉल्ड प्रोसेस हो भी सकता है। बट अकॉर्डिंग टू मी, मैं भी काम कर रहा हूँ एक सेंट्रल गवर्नमेंट बॉडी में, और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का भी एग्जाम में सिर्फ CGL 2021 ही चल रहा है। तो मुझे नहीं लगता है
बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। आई एम होपिंग अगेंस्ट होप कि जनवरी एंड या फरवरी मिडल या 30 जनवरी टू 15 फेब के अंदर जो विंडो है उसके बीच में टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट आ जाना चाहिए। मुझे इसके बारे में बहुत ज़्यादा कमेंट्स मिला था। चेतना रोहातगी, तुमने बहुत कमेंट किया था कि क्या CHSL 19 के इफेक्ट पड़ेगा नहीं पड़ेगा, इसीलिए मैं ये वीडियो किया हूँ। तो हो सकता है तुम लोगों का बहुत बेनिफिट हो। अब रिजल्ट निकलने के बाद DV होगा कि नहीं अमिड दिस सर्ज, वो एक दूसरा पॉइंट है, वो एक दूसरे वीडियो में बात करते हैं। बट अकॉर्डिंग टू मी, as my knowledge goes, my experience goes, my research goes in this field, जनवरी से फरवरी मिड तक, अगर उसके बीच में भी रिजल्ट ना है तो बहुत ही ज़्यादा डिले हो रहा है, कुछ कर नहीं सकते। लेकिन मुझे नहीं लगता उससे ज़्यादा डिले होगा। ठीक है, तो आज का वीडियो यही तक ही था। तो हो सकता है मैंने कोशिश किया हूँ बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन तुम लोगों के साथ शेयर करने के लिए। तो अभी तक अगर ये वीडियो देख रहे हो, जो बहुत ही कम लोग हो क्योंकि पेशेंस ज़्यादा होता नहीं है, तो इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे जो लिंक्स गया है वहाँ पे जाके फॉलो करना, नहीं भी कर सकते हो फॉलो अगर करोगे तो क्वेरी पूछोगे तो मैं रिप्लाई करूँगा। बहुत लोग क्वेरी पूछता रहता है इंस्टाग्राम में, फेसबुक में बहुत कम पूछते हैं, इंस्टा में ही ज़्यादा लोग पूछते हैं। तो अगर कोई भी क्वेरी है रिगार्डिंग CHSL, CGL या एनी एग्जाम ऑफ SSC, एनी पोस्ट ऑफ SSC जॉब प्रोफाइल, तो मुझे मैसेज कर सकते हो। आई विल रिप्लाई यू एज सुन एज पॉसिबल। ये मेरा एक रिकॉर्ड है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। अंटिल देन टाटा, गुड बाय, ऑल द बेस्ट। थोड़ा सा और पेशेंस रखो फॉर CHSL 2019 कैंडिडेट। CGL 2019 का तो पेशेंस रखना ही पड़ेगा। CHSL 2019 इज अ बिट लकी ऑन दैट पार्ट, क्योंकि उस तरह का वियर्ड नॉर्मलाइजेशन नहीं हुआ है, तो कोर्ट केस भी नहीं हुआ है। तो हो सकता है बाय मिडिल ऑफ फेब वी आर ऑल होपिंग के मिल जाए रिजल्ट। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। अंटिल देन टाटा, गुड बाय, ऑल द बेस्ट। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो गाइस।